दोस्तों ये टिक्के लग रहे हैं, ये बारबेक्यू का काम हो रहा है, टिक्के लग रहे हैं। ये साथ साथ बारिश का नज़ारा भी देख रहे हैं। बारिश बनी हुई थी आज सुबह की और अब बारिश अल्लाह के फजलो करम से शुरू हो गई है। एक साफ ही ले आई। चटनी चटनी की हुई ज़्यादा सब ज़्यादा ये दुई रोटियां लिखी नहीं थी मेरे ये ना अंदर आ नाम है अंदर आ जाओ। भाई साहब ने इस पे बहुत अच्छे मसाले लगाए हुए हैं। चार चुके पहले यूट्यूब का चैनल बनाया। देख लिया। आठ एक क्या सी, आठ एक क्या सी, दो नहीं एक ही थी। इसको बाबा इसको निकाल छोड़ना अब मतलब अब नहीं शॉपर ओ बड़ा बेन पाँच कर दो, चार कर देता हूँ, पाँच कर। चलो मैं एक और रख दूँगा। प्लेट करिए पार्सल। प्लेट है पार्सल। पार्सल हो गया ना आपसे। Mandi! Oh, tu shop. Alan.